दोस्तों, जो लोग ट्रक पे आना चाहते हैं उन्हें एक बात बताऊंगा कि यहाँ आने से पहले दिल और दिमाग दोनों बहुत मजबूत कर लेना, क्योंकि ये है स्टीयरिंग और ये है गियर। ये दोनों तुम्हारी ज़िंदगी और मौत का फैसला करेंगे बस चुटकियों में। और ये है हमारा एक छोटा सा आलीशान बंगला, जिसमें हमारी आधी ज़िंदगी यहीं कट जाती है।